अरे बाप रे, ये विराट कोहली को क्या हुआ भाई। यह लड़का जंगल घूम रहा होता है, अभी इसका पैर एक बड़ा सा गड्ढे में चला जाता है। इसके बाद यह पूरी तरह कीचड़ में मिल जाता है। फिर ये घर आता है, यह पानी से नहाता है। लेकिन वीडियो को पूरा देखने से पहले अगर माता रानी को मानते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में जय माता रानी लिखो। जब टी शर्ट निकालता है तो और उसमें बहुत सारी गोच होती है। फिर यह मशीन से बाहर काटता है, एक चिमटी की मदद से सारी गोच निकाल देता है। फिर उसको एक रुई से साफ करता है। ये असरदार लेप लगाता है। ये नकली विराट कोहली कुछ दिन में ठीक हो जाता है।